Welcome to the Scorpio, your dream vehicle. Your car is a powerful vehicle. Please drive it carefully. स्कॉर्पियो ये गाड़ी देखती है इसके अंदर काम करता है कि नहीं। इसके अंदर HD का Pro 3 जो है कुछ गाड़ियों में काम करता है, कुछ गाड़ियों में नहीं करता है। चेक करते हैं इसमें काम करता है कि नहीं। ये गाड़ी में मिसिंग का प्रॉब्लम है। इसका ऐसे ही काम के लिए डैशबोर्ड खोला था, जब से गाड़ी बोल रहा है मिसिंग कर रही है। शायद कुछ कोड वगैरह आ गया रहेगा। मतलब समटाइम ऐसा होता है, कोड एड्स करने से ही सही हो जाती है गाड़ी। कुछ रहेगा अगर उसमें तो कुछ एरर्स। तो इसमें जो ट्रबल कोड आ रहा है जो आप देख सकते हो, इंजेक्टर वगैरह का बता रहा है इसके अंदर। सिलेंडर फोर्ट, मतलब एक बार इसको क्लियर करेंगे शायद सही हो जाए। क्लियर करके देखते हैं इसको। अगर अभी ट्रबल कोड आया क्लियर करने के बाद तो फिर कुछ प्रॉब्लम नहीं। एक बार वापस से चाबी बंद करना है, गाड़ी स्टार्ट करके चेक कर दे। अगर अभी इसमें ट्रबल कोड आ रहा है तो फिर गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम है। अगर एक बार क्लियर करने के बाद नहीं आ रहा है तो फिर ठीक है। समटाइम ऐसा होता है, कुछ बार हम लोग डैशबोर्ड वगैरह खोलते हैं, या और इसका कूलिंग कॉइल के लिए डैशबोर्ड खोला था तो कस्टमर बोल रहा है गाड़ी थोड़ी बंद पड़ती है, मिसिंग कर रही है। इसमें इतने सारे कोड आ रहे थे। अभी क्लियर किया, वापस से एक बार चेक करते हैं इसको स्टार्ट करके देखते हैं। अभी ट्रबल कोड है तो फिर कुछ प्रॉब्लम है। अगर ट्रबल कोड नहीं है तो ओके। और स्कॉर्पियो इंजन 0.6 नो ट्रबल कोड दिखा रहा है। देख सकते हैं इसके अंदर नो ट्रबल कोड है। एक बार इसमें लाइव डाटा भी चेक करते। डाटा रजिस्टर में क्या दिखा रहा है इसमें। स्टार्ट होना गाड़ी। इसका इंजन RPM वगैरह मतलब क्या है ये दिखाता है। लाइव डाटा जिसको बोलते हैं, जैसा कि देख सकते हैं आप। इसको रेस करेंगे तो एक्सीलेटर का पैडल बताएगा। एक्सीलेटर का जो पैडल का दिखा रहा है काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। इंजेक्टर का ये सब बताता है। इसमें बैटरी वोल्टेज 14.4 दिखा रहा है। इनटेक एयर टेम्परेचर। इसमें लाइव डाटा भी चेक कर देते हैं। गाड़ी की स्पीड 0 की गाड़ी खड़ी है। रेल प्रेशर का भी बता रहा है, जैसा कि आप देख सकते हो।